सो फ्रेंड्स, थंबनेल देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही चटपटी रेसिपी जो कि है मिर्च फ्राई की। उसके लिए मैंने ले ली है ये 10-15 मिर्चें ली हैं मैंने, जो कि बड़े साइज़ की मिर्चें ली हैं। और आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी मिर्चें ले सकते हैं। इसे बड़े साइज़ की भी मार्केट में मिलती हैं और इसे छोटी भी मिलती हैं, बट वो बहुत तीखी होती हैं। इट डिपेंड्स ऑन यू कि आप कैसी मिर्चें लें। ये मिर्चें बेटर होती हैं बिल्कुल फ्राई करने के लिए। तो मैंने ये मिर्चें ले ली हैं। हमें क्या करना है, इसे ऐसे बीच में से कट करना है। आप चाहें तो इस मिर्च की ये डंडी हटा सकते हैं और चाहे तो आप ना हटाएं। मैं इसमें से ये डंडियां नहीं हटा रही हूँ और मैं इस तरह से सारी मिर्ची को कट कर लूँगी हाफ हाफ। अगर बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ की मिर्ची हैं आपके पास तो आप उसमें से उसके 2 पार्ट्स भी कर सकते हैं अलग। सारी मिर्चें काट कर ली हैं तैयार। अब हमें प्रिपेयर करना है इसके लिए मसाला। तो मसाले के को हम सबसे पहले एक बाउल में ही मिक्स कर लेंगे, जैसे कि मैं मोस्टली करती हूँ। मसाले में हमने सबसे पहले लिया है नमक। नमक जब भी हम मिर्च की रेसिपी ऐसी बनाएंगे तो हमारा नमक जो है उसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही लगेगा। तो मैंने अभी इसमें 1 स्पून सॉल्ट ऐड कर लिया है। उसके बाद ये है धनिए का पाउडर, जो कि मैं घर में ही ला कर के पीसती हूँ और इसलिए मैं इसे बहुत ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाती हूँ। ये भी अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और बहुत ही अच्छा मसाला इसमें मिर्च में नज़र आएगा। तो हमने ले लिया 1.5 चम्मच ये पाउडर, क्योंकि हमारी जो मिर्ची हैं वो थोड़ी सी मोटी वाली है और कम तीखी मिर्ची होती हैं। तो उसमें हम 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर लेंगे। इससे थोड़ा सा उसका कलर भी अच्छा आएगा और हल्का सा चटपटापन और बढ़ जाएगा। 1/4 चम्मच ही हमने इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है। नमक हमने सफ़ेद वाला तो ऐड कर ही दिया है, साथ में इसका टेस्ट और एनहांस करने के लिए हम थोड़ा सा काला नमक भी ऐड करेंगे। काला नमक भी बहुत अच्छा टेस्ट देता है इसमें। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे आमचूर, जो कि हमारी जो चटपटी मिर्ची है उसको खट्टा करेगा। तो मैंने इसमें आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा आमचूर ऐड किया है और इस मसाले को हम अच्छी तरह से स्पून से ही मिक्स कर लेंगे। तो हमने फ्रेंड्स पैन को रख लिया है गैस पर और अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 स्पून ऑयल। मैं मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ क्योंकि मस्टर्ड ऑयल में मिर्ची का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो अपनी पसंद का कोई दूसरा ऑयल भी ले सकते हैं। अब जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा वैसे ही हमें इसमें ऐड करना है ये राई, जिसे कि आप मस्टर्ड सीड के नाम से भी जानते हैं, और थोड़ी सी हींग। ऑयल हमारा बहुत अच्छी तरह से गर्म हो चुका है और अब हम इसमें ऐड करेंगे ये राई और थोड़ी सी हींग। और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये हरी मिर्ची। और हरी मिर्च को हम ऐसे ही, गैस का फ्लेम मैंने भी बिल्कुल सिम किया हुआ है, हरी मिर्च को हम ऐसे ही थोड़ी देर तक ऑयल में पहले पकाएंगे। एक मिनट तक ऑयल में इसको पकाने के बाद में मिर्चों को हम इसमें ऐड कर लेंगे हमने जो ये मसाला बनाकर तैयार रखा था। और एक चीज़ और, आप ये मसाला बना करके प्रिपेयर करके पहले से रख सकते हैं और जब भी आपको हरी मिर्च बनानी हो तो आप इस मसाले को इसमें ऐड कीजिए और बस मज़ेदार चटपटी मिर्चों का मज़ा लीजिए। तो ये मसाला मैं इसमें ऐड कर दूँगी और मसाले को भी अच्छी तरह से इस मिर्चों पे कोट कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं सारा मसाला और ऑयल जो है वो मिर्चों के साथ में मिक्स हो गया है। तो आप चाहें तो अगर आप इसको बहुत ही क्रंची खाना चाहते हैं तो बस 1 आध मिनट के बाद में आप इसको हटा लीजिए। अदरवाइज़ आप चाहते हैं कि थोड़ा सा अगर ये सॉफ्ट हो जाए तो आपको क्या करना होगा, इसे ढक कर रखना होगा। तो मैं इसे आधे मिनट के लिए या 1 मिनट तक के लिए ढक कर रख देती हूँ और गैस को बिल्कुल सिम करा हुआ है मैंने। 1 मिनट के बाद में हम इसे फिर से खोलेंगे। फ्रेंड्स, 1 मिनट हो चुका है और हमारी जो मिर्ची है वो भी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे ऑफ और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहें तो ये मिर्ची की रेसिपी हर रोज़ भी बनाकर खा सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसे फ्रिज में 2-3 दिन तक रख कर भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अब मैं आपको इसको सर्व करके दिखाती हूँ कि ये कितनी टेस्टी लग रही है। देखने में ही तो, खाने में तो बहुत ज़्यादा अच्छी होंगी।
फ्रेंड्स, बनकर तैयार है हमारी चटपटी सी तीखी तीखी और खट्टी मिर्ची की रेसिपी। आई होप आपको मेरी ये झटपट से तैयार होने वाली रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। आप अगर पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलती रहूंगी आपके साथ अगली रेसिपीज में भी। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।